20 मासूम बच्चों की मौत सिर्फ एक कप सिरप की वजह से हो गई। और सबसे शॉकिंग बात, ये सब बच्चे 5 साल से कम उम्र के थे। इन बच्चों को खांसी के लिए कोल्ड ड्रिप नाम का कप सिरप दिया गया, लेकिन क्या हुआ, कप सिरप ने उनकी किडनी को डैमेज कर दिया और किडनी फेल होने की वजह से उनकी मौत हो गई। लेकिन सवाल ये है, आखिर इस कप सिरप में क्या था? जब इसकी जांच की गई तो पता चला इस कप सिरप में डाइथाइलिन ग्लाइकोल और इथाइलिन ग्लाइकोल जैसे हार्मफुल केमिकल थे। इनका एक नियम है कि इनकी मात्रा कप सिरप में 0.1% से ज्यादा नहीं होनी चाहिए, क्योंकि ये बच्चों के लिए बहुत खतरनाक होते हैं। लेकिन इस कप सिरप में इनकी मात्रा 48.6% थी, जिसने सीधे किडनी पर वार किया और उनकी दर्दनाक मौत हो गई।